सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हाय फ्रेंड्स, मेरे चैनल में स्वागत है और एक बार और आप देख रहे हैं टेक्निकल चैनल। तो आज इस वीडियो में दिखाऊंगा एक बॉक्स का अनबॉक्सिंग जो टेक से रिलेटेड है। तो वो मैं दिखाऊंगा 80cc मोटराइज्ड बाईसाइकिल। तो वो ऑर्डर किया था Bangalore.com और gearbest.com, AliExpress.com और फिर में जाकर चेक कर सकते हो, उधर से जाकर बाय कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं, इस बॉक्स का अनबॉक्सिंग लेते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। तो आप देख ही पा रहे इतना बड़ा ये बॉक्स जो आया है, इसका अंदर पूरा सामान 80cc मोटराइज्ड बाईसाइकिल का किट। तो देख लीजिए, चाइना में लिखा भी हुआ है, हम देख पा रहे हैं 80cc में क्या क्या लिखा है मुझे नहीं मालूम। तो चलिए इसका अनबॉक्सिंग करते हैं। तो सबसे पहले इसको खोलता हूँ मैं। खोलने के बाद मैनुअल बुक आ जाता है जो इसमें सब कुछ लिखा हुआ है, जो कैसे कैसे फिट करना है, कैसे लगाना है, सब कुछ दिया हुआ है। और सबसे पहला बात इधर लिखा हुआ है, जो आप लगाएंगे, लगाते वक्त आपको 2 घंटा भी लग सकता है या 2 दिन भी लग सकता है। वो आपका ऊपर डिपेंड करता है आप कैसे लगाते हो, कितना दिन अच्छे से काम करते हो। देखिए सब कुछ दिया हुआ है। और तो ऊपर में दिया हुआ है A50 एंड A80 बाईसाइकिल इंजन किट, मतलब एक 50cc का गाड़ी आता है और 80cc का भी गाड़ी आता है, इंजन किट आता है, सॉरी। देखिए सब कुछ लिखा हुआ है। इसको हम बाद में देखेंगे, चलिए इसको साइड में रखते हैं। तो सबसे पहले इसको खोलते हैं, छोटा वाला को। तो मैंने ये अपग्रेड वर्जन ऑर्डर किया था। तो इसमें हमारा स्पीडोमीटर, स्पीडोमीटर, चलिए इसको खोल के दिखाता हूँ। मैं पहले इसको खोल के रखा, देखिए थोड़ा फट फुट गया है, तो इसीलिए मैं इसको ब्लैक टेप से फिर से अटका के रखा हूँ। तो ये हम लोग का हो गया है स्पीडोमीटर का, जो एक क्या बोले, क्लिप ही बोल सकते कुछ भी। तो साइकिल में ये ऐसे करके आप लोग का लग जाएगा और साइकिल का सामने वाला जो चक्का है वो घूमेगा, तो टायर, तो ये भी आपका घूमने लगेगा, तो तभी स्पीडोमीटर का जो कांटा है वो भी घूमेगा। तो ये हो गया हमको स्पीडोमीटर का ये वायर, और ये होगा स्पीडोमीटर। चलिए इसको हम लोग साइड में रखते हैं। तो फिलहाल ये बेड पे कर रहा हूँ तो थोड़ा दिक्कत हो रहा है। तो अभी निकल जाता है चेन, बाइक का चेन है, बहुत मोटी है। अगर चेन काटना हो तो इधर लॉक भी दिया हुआ है। इधर है क्लच लीवर। आप इधर बाईसाइकिल नॉर्मल भी चला सकते हैं और आप मतलब बाइक में भी चला सकते हैं। ऐसे ऐसे कर दीजिए, इसको लॉक कर दीजिए, ऐसे लॉक हो गया और बाईसाइकिल आप नॉर्मल भी ऐसे पेडल करके चला सकते हैं। अब इसको फिर मतलब बाइक चलाना हुआ तो इसको दबा के ऐसे छोड़ देना है, तो बाइक स्टार्ट भी हो जाएगा, आपका चलने भी लगेगा। और इसको लॉक करके आप चला सकते हैं, ऐसे खोल के आप बाईसाइकिल नहीं चला सकते हैं। क्लच हो गया। तो ये आता है हम लोग का चेन टेंशनर। तो चेन आपका ढीला कुछ रहेगा तो इससे आप कुछ चेन टाइट कर सकते हैं, ऐसे करके ऊपर और ढीला हो जाएगा तो नीचे ऐसे ही रह जाएगा चेन टेंशनर। तो पीछे का चक्का में लगने वाला ये। और ये आ जाता है हम लोग का इंजन लगाने के लिए, कुछ दिया हुआ है, साइकिल में लगाने के टाइम ये काम आएगा। और इधर ये दिया है, ये हम लोग ये क्लच लीवर, सॉरी क्लच का वायर। और ये हम लोग का इग्निशन कॉइल, जो ये लगने वाला स्पार्क प्लग में। और ये सब वायरिंग है, सब देखना पड़ेगा।
दूसरा हम लोग को लगेगा तेल टैंकी में। और ये है लगने वाला चेन स्प्रॉकेट के अंदर में, और सब दिया हुआ नट बोल्ट। और अभी आ गया मेरा साइलेंसर, छोटा सा साइलेंसर है, देखिए काफ़ी दिखाता आपको। तो ये है साइलेंसर, बहुत हेवी है। चलिए इसको भी साइड में रखते हैं। फिर आ जाता है चेन रॉकेट में लगाने के लिए कुछ है, इसको नाम नहीं मालूम। और ये मेरा एयर फिल्टर, मतलब सॉरी पेट्रोल का फिल्टर है, इससे ऑयल फिल्टर होकर इंजन में जाता है। इसको रखते हैं। अभी है ये क्या क्या है इसमें, स्पार्क प्लग है, ये टाइट वाइट करने के लिए दिया है। और इसमें टैंकी में लगाने वाला ऑन ऑफ का स्विच। और ये क्या है मुझे नहीं मालूम, काला वाला जो आपको दिख रहा होगा। और एकदम लास्ट में आ जाता है हम लोग का चेन कवर, कितना छोटा है। चलिए एक बॉक्स तो ख़त्म हो गया, दूसरा बॉक्स देखते हो। यह आ जाता है हम लोग का छोटा तेल टैंक, पेट्रोल टैंक। ये मेरा थोड़ा सा डेंट हो गया है, आप देख सकते हैं। ये देखिए डेंट है, तो कुरियर वालों के हिसाब से नहीं हुआ है। जो डिलीवरी जो होता है थोड़ा एयरपोर्ट में जो ये चेकिंग वेकिंग होता है ना, उसमें जो ऐसे माल तो ऐसे फेंक के फेंकते हैं, उसी का वजह से हुआ है। तो आप थोड़ा ख्याल रखिएगा। आप भी जब ऑर्डर करेंगे ध्यान रखिए, आप इंडिया में है तो इंडिया डायरेक्ट मेल ही सिलेक्ट कीजिएगा, नहीं तो EMX सच का अच्छा होगा। देखिए कितना सा डेंट आ गया है, कोई दिक्कत नहीं होगा। फिर भी मेरा ये है, इसको भी साइड में रखते हैं। अभी बाकी है बड़ा बड़ा बॉक्स का, तो चलिए वो भी देखते हैं। तो इसके अंदर में क्या क्या जाता है देख लेते हैं। तो ये हम लोग का हो गया एक्सेलेटर का हैंडल जो बोलता है उसको, इसे नॉर्मली ऐसा ही अच्छा ही है। और ये हम लोग का किल स्विच, ऐसे आप मतलब चलाने समय बाइक को ऑफ करना होगा तो इसको दबा देने से आपको बाइक ऑफ हो जाएगा। एक्सीलरेटर थ्रॉटल के लिए। तो ये आपका कार्बोरेटर कितना छोटा है आप देख लीजिए, एक हाथ में आ जाता है मतलब। ये आपका हो गया चोक। अब जब ये फर्स्ट टाइम ऑयल डालेंगे आपका इंजन में, इससे आप पंप कर सकते हैं, जल्दी ऑयल भी हो जाएगा। ये सब स्प्रिंग वगैरह है। फिल पाइप इंजन में लगाने वाला ब्रैकेट। अभी आ जाता है आपका सबसे कीमती चीज़, इंजन। चलिए इसको भी खोल कर दिखाते हैं आपको। देख सकते हैं ये है आपका इंजन, कितना छोटा। कम से कम
10 किलो तो वजन होगा ही इसका, 10 किलो वेट तो होगा ही। इधर आपको लग जाता है स्पार्क प्लग, इसमें स्पार्क प्लग लग जाता है। इसमें लगेगा आपका कार्बोरेटर, और ये हो गया क्लच, वो टाइट है। और ये भी आपको साइकिल में लगाने के लिए इसमें लगेगा आपका चेन। इसमें मैं थोड़ा शाम के टाइम में वीडियो बना रहा हूँ, इसका कुछ दिख नहीं रहा होगा। इसमें लगे हमारा एग्जॉस्ट, देखते हैं पिस्टन में, पिस्टन आपको दिखाई दे रहा होगा, देखिए हल्का हल्का वाइट सा। और ये वायरिंग दिया है कुछ, तीनों वायरिंग, ब्लू, ब्लैक एंड वाइट। अच्छा ही एक तरफ से, इसको भी साइड में लास्ट आता है किंग स्प्रॉकेट, आप देख सकते हैं, आप मुझे भी देख पा रहे शायद। अच्छा ही है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। तो मैं ये वीडियो को आप देखिए, लाइक कीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ताकि सब्सक्राइब करने का बाद उस साइड में जो नोटिफिकेशन बेल है उसको भी दबा दीजिए, ताकि कोई भी ऐसे टेक वीडियो आपको सबसे पहले मिल पाए। तो आप इस वीडियो को देखिए। और एक बात कहना चाहूँगा, ये मैं अभी ये सब खरीद तो लिया, अभी साइकिल वाइकिल भी खरीदने वाला हूँ, इसका भी वीडियो बनाऊँगा, सब लगाने फिटिंग के टाइम, तो वो भी देखिएगा, सब्सक्राइब करके रखिए। वो एक अनबॉक्सिंग भी आप देखिए, तो वो भी डालने वाला हूँ।